IFB की 6.5 किलो की वॉशिंग मशीन है ये, टॉप लोड आप देख सकते हो। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो वॉश अच्छे से हो जाती है, रिंस भी अच्छे से होती है। जब स्पिन का नंबर आता है तो इसका टप इधर से उधर बहुत तेज़ आवाज़ करता है और काफ़ी तेज़ आवाज़ होती है। तो इसकी हमने डोर को उठा करके चेक किया तो आप टप की हालत देख सकते हो, ये बॉडी में भी रगड़ रहा है और ऊपर वाले हिस्से में भी। तो इसकी आवाज़ को चेक करने के लिए हमने इसको स्टार्ट कर लिया, स्पिन पे डाल लिया है, आप देख सकते हो इसकी आवाज़। इस आवाज़ को बंद करने के लिए हमने इसको खोल लिया है, आप देख सकते हो। और इसके हमें बदलने हैं चारों सॉकर। तो कुछ इस तरीके से हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हमने चारों सॉकर को निकाल करके नए सॉकर सेम इसी तरीके से हम आसानी से फंसा देंगे। तो आप देख सकते हो इस तरीके से ये सॉकर लग जाएंगे और इसी तरीके से हम चारों सॉकर फिट करने के बाद में अब हम इसको चला करके चेक करेंगे। इसके टॉप को हम बाद में कसेंगे। आप देख सकते हो हमने स्टार्ट कर लिया है और स्पिन पे भी इसको डाल दिया है। आप देख सकते हो स्पिन पे आ चुकी है वॉशिंग मशीन, एकदम साइलेंट चल रही है। अब हम वापस से इसको अच्छे से कस देंगे, कसने के बाद में चला करके देख रहे हैं तो एकदम परफेक्ट। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।